गाइस गुड मॉर्निंग, वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। तो अभी आज है सैटरडे सुबह। तो अभी जिस डॉक्टर को हमने लास्ट टाइम दिखाया था, आप लोगों ने पिछली वीडियो में देखा ही होगा, उस डॉक्टर ने कुछ टेस्ट वगैरह रिकमेंड किया था, जिसमें क्या क्या कराना था हमें अल्ट्रासाउंड कराना था और ब्लड टेस्ट कराना था। अल्ट्रासाउंड में बेसिकली डॉक्टर को ये देखना है कि अभी बच्चा किस स्थिति में है, क्योंकि जब भी बच्चा बनना स्टार्ट होता है ना, तो पहले आई थिंक उसका हार्ट बनता है। इसको और क्लियरली समझेंगे मैं अल्ट्रासाउंड कराने जाऊंगा, तो वहाँ पे आप लोग के साथ भी मैं दिखाऊंगा कि किस तरीके से कैसे बच्चा दिखता है जब अभी छोटा बहुत मैनर होता है उसमें। तो जो भी होगा उसमें मैं आप लोग के साथ शेयर करूँगा। तो गरिमा अभी पीछे ये रेडी हो रही है जाने के लिए, देख रहे हैं यहाँ पे। ये रेडी हो जाए तो फिर हम लोग चलते हैं अल्ट्रासाउंड के लिए, ठीक है। तो जो लोग चैनल पर नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अगर ये वीडियो आप लोग को अच्छी लग रही होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक भी कर देंगे, ठीक है। फिर आप लोग ब्लॉग में बने रहिए सो दैट कि आप लोग को भी ये जानकारी मिल सके। इनकेस अगर आप प्लान कर रहे होंगे तो आप लोग के लिए फिर वेल एंड गुड, ये जानकारी आप लोग के लिए तो बहुत हेल्पफुल होगी, ठीक है। जैसे बाप बनने का तो फीलिंग अलग ही आ रही है, बट दिन पे दिन ये फीलिंग और भी बढ़ती जाएगी और भी बढ़ती जाएगी। जैसे बच्चा वो पेट में ग्रो करते जाएगा उस तो और फीलिंग ही बढ़ती जाएगी। उसके बाद व्हेन बेबी विल ऑन बोर्ड देन वो तो फिर अलग ही बात होगी, ठीक है। बट ये सारी जर्नी हम दोनों लोग आप लोग के साथ शेयर करेंगे, ठीक है। और ये लम्हा एक वीडियो में पूरा कैद भी रहेगा कि इन फ्यूचर जब भी बेबी बड़ा हो, बच्चा बड़ा हो, तो वो देख सके कि क्या क्या हम लोग रिकॉर्ड करके रखे हैं उसकी मेमोरीज़ के तौर पे, ठीक है। तो हम लोग भी निकल रहे हैं क्योंकि बेटा मैं तुम्हारे में, चलो ठीक है। तब मैं नीचे स्कूटी कर रहा हूँ ना, हाँ ठीक है। पावर नहीं गिराएंगे, कपड़ा धुल रहा है। नहीं पावर मत गिराना, ठीक है। ठीक है। अभी अल्ट्रासाउंड कराने यहाँ पे आ गए हैं। ये डायग्नोस्टिक सेंटर है जहाँ पे अल्ट्रासाउंड होता है। पानी वानी पी के रेडी रहो। तो यहाँ पे अभी अपने नंबर का हम इंतज़ार कर रहे हैं। भीड़ वैसे ज़्यादा नहीं है, फिर भी 4-5 लोग हैं, तो ये अपने नंबर का वेट कर रहे हैं कि कब नंबर आए, उसके बाद फिर हम जाएंगे अल्ट्रासाउंड कराने के लिए। तो अभी बैठे हुए हैं फ़िलहाल में यहाँ पे, फिर आगे चलते हैं। अभी आ गए हम। तो थोड़ा तो उसको उठा लो, चलो दो इसको। तो अभी आ गए हम ब्लड टेस्ट कराने, इधर चल रहे हैं ब्लड टेस्ट कराने। वहाँ अल्ट्रासाउंड के समय कैमरा मोबाइल वगैरह अलाउड नहीं था, इसलिए हम नहीं दिखा पाए। यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है ब्लड टेस्ट वगैरह में। कुछ होगा थोड़ा, उधर बस देखो। मेरा तो कम से कम 25-30 बार ऐसे हो गया होगा जब तबीयत खराब थी। तो कुछ नहीं होगा, एकदम बिल्कुल चिल, ऑल इज वेल, कुछ नहीं होने वाला है। बिल्कुल 2 मिनट लगेगा, एकदम निकल जाएगा। शाम को आयुष आएंगे ना, चलो। बस कुछ नहीं, एकदम पता ही नहीं चलेगा तुमको कुछ हो रहा है, ठीक है। अरे क्या ऐसे देख रही है, शांति से बैठो। इधर देखो, इस साइड, उधर क्यों देख रही हो, छोड़ो, उधर देखने की जरूरत नहीं, हटा लो चेहरे से। हाँ कुछ नहीं होना, कुछ नहीं, बस 2 मिनट, बस होने वाला है। पता भी नहीं चलेगा बिल्कुल। बस हो गया, उधर नहीं देखना, बस 2 मिनट, बस लास्ट 1-2 सेकंड में काम खत्म, डन। फोल्ड कर लो उसको,
बस हो गया 50। लगा नहीं था चीटी, बस काटी है, उस पर डाल के रखोगी। हाँ मैं तो हाँ वो पूरा निकला है, काफ़ी खून खून रहा होगा उसमें। हाँ ये 3 देख के तो लग रहा है कि 3 यूनिट है, उतना खून है, बट कम होगा। गरिमा कुशवाहा खराब हो गया है इधर हवा से। चलो हो गया, ये ले लो, बॉटल। तो हमने अभी ब्लड टेस्ट भी यहाँ से करा लिया, अब चलते हैं घर, फिर आप लोग को सारा डिटेल बता दें। इधर जो है कि गरिमा अपना के अल्ट्रासाउंड करा के लेके आ गई है, मतलब हम दोनों लोग गए थे। तो अल्ट्रासाउंड की रिपोर्ट कुछ इस तरीके से ऐसे है, ठीक है। तो मैं अगर आप लोग को अल्ट्रासाउंड का रिपोर्ट दिखाऊं कि इस अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट में क्या है। अल्ट्रासाउंड का रिपोर्ट कुछ इस तरीके का है, ये है, ठीक है। बाकी इसके बारे में आप लोग को भी बता दूं। तो इसमें डॉक्टर ने वही बताया कि ये अर्ली प्रेगनेंसी है, मतलब अभी आई थिंक 5 वीक बताया ना, अभी 5 वीक की प्रेगनेंसी है। इसलिए जो अंदर बेबी है ना, उसका हार्ट बीट अभी समझ नहीं आ रहा है। तो अभी अगले बार डॉक्टर के पास जाएंगे अभी प्रेस्क्रिप्शन के लिए, तो फिर वो शायद एडवाइस करेगी कि एक और अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट चाहिए, ठीक है। बट आई थिंक कि जिस डॉक्टर को हमने दिखाया था ना, इस डॉक्टर को अभी रिकमेंड नहीं करना चाहिए था अल्ट्रासाउंड के लिए। इसको टाइम के हिसाब से रिकमेंड करना चाहिए था कि जब आपका 6 वीक का चाहे 8 वीक का बेबी हो जाए तो उसके बाद आप अल्ट्रासाउंड कराइएगा, सो दैट कि उस अल्ट्रासाउंड रिपोर्ट में क्लियर विजिबल हो कि बेबी का हार्ट बीट चल रहा है कि नहीं चल रहा है, कैसा बेबी है, राइट। ये था ना। हाँ। और कुछ कहना है तुमको? नहीं। ठीक है, कह दिए आप। हाँ। तो गरिमा अभी नहीं कह पा रही है, थोड़ा अभी कैमरे के सामने सा ही है, बाकी ऐसे कैमरे के पीछे बहुत बोलती है। अगर सरप्राइजली आप अगर वीडियो बना लेंगे ना, तब इसका असलियत सामने आ जाता है कि ये क्या है एक्चुअली में। तो आपको डे बाय डे वो चीज़ें इसके भी दिखेंगी ब्लॉग्स में, क्योंकि इसको भी कॉपरेट करना है हमारे वीडियोस के लिए, सो दैट कि हम लोग आपके लिए नई नई वीडियो ले आ सकें और अपना रेगुलर अपडेट्स दे सकें, ठीक है।